Hey guys, what's up? Welcome to the channel. My name is Arush and I hope you guys are doing absolutely fine. This is a very special kind of video क्योंकि काफ़ी टाइम बाद मैं फिल्मिंग स्टार्ट कर रहा हूँ और मेरे पास जो प्रोडक्ट है वो भी काफ़ी स्पेशल है. बजट सेगमेंट में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस ये प्रोवाइड करता है और मेरे को भी आई एम फॉर्चुनेट इनफ टू हैव दिस प्रोडक्ट विद मी एंड यूजिंग इट सिंस अक्टूबर 2020. तो इस प्रोडक्ट के बारे में चलो बात करते हैं. एंड वेल द प्रोडक्ट इज, यस आप टाइटल पढ़ के एकदम सही समझे हो, एंटी स्पोर्ट्स MK1200 मिनी. तो एंटी स्पोर्ट्स MK1200 मिनी एक ऐसा कीबोर्ड है जो कि काफ़ी एंथुजियस्ट, जो गेमिंग एंथुजियस्ट होते हैं और मैकेनिकल कीबोर्ड को पसंद करते हैं यूज़ करना, उनके लिए एंट्री लेवल प्राइस पॉइंट पे काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट हो सकता है. ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, उसके लिए मेरे पास काफ़ी ज़्यादा रीजंस है. तो चलो उसके बारे में मैं कुछ आपको. एंटी स्पोर्ट्स का ये जो कीबोर्ड है, आप देख सकते हो एक 60% कीबोर्ड है. वेल, जिनको नहीं पता 60% कीबोर्ड क्या होते हैं वो आप देख के समझ सकते हो कि दिस इज अ 60% कीबोर्ड, जिसमें कीबोर्ड के 40% भाग जो कि होता है वो हटा दिया जाता है. नाउ दिस कीबोर्ड व्हाइल होल्डिंग इन माय हैंड आई कैन सेंस अ वेरी गुड बिल्ड क्वालिटी एंड इट इज डिजाइंड टू लास्ट. वो इस वजह से क्योंकि इसके अंदर आपको ना जो मेटल जैसी फिनिश की प्लास्टिक मिलती है, या यू हर्ड इट राइट, इट्स अ सूडो मेटल प्लास्टिक. मतलब कि हार्ड प्लास्टिक है जो कि ऐसी फिनिश करी गई है उसके ऊपर कि आपको एक मेटल का फील देता है व्हेन यू टच इट विद योर हैंड्स फॉर द फर्स्ट टाइम. बट ऐसा है नहीं. तो या द बिल्ड क्वालिटी ऑफ दिस कीबोर्ड इज रियली नाइस एंड टॉप नॉच, और कोई भी ऐसे लीकी पॉइंट्स इसमें देखने को आपको नहीं मिलेंगे कि जहां से आप डिसअपॉइंट हो जाओ कि भाई आई हैव स्पेंट इट ऑन समथिंग विच इज अ फर्स्ट कॉपी या फिर OEM मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट with a company label on it. The next thing I want to talk about this keyboard is कि इसका purpose of use आप क्या करने वाले हो. If you want to just game on this keyboard, then this is a very good keyboard for you guys because it has a Cherry MX रेड स्विच का फर्स्ट कॉपी स्विच, जैसे कि ऑटोमियो की रेड स्विच इसमें आपको देखने को मिलती है, जो कि एक फर्स्ट कॉपी स्विच है Cherry MX की, जैसे मैं बोल चुका हूँ. तो उसकी वजह से जो परफॉर्मेंस आप लोग को देखने को मिलती है वो क्लोज टू या नियर टू नहीं बोलूँगा, बट या लगभग वैसी ही मिलती है. तो उससे एक्चुएशन टाइम जो आपके की रजिस्ट्रेशन का है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है. और अपने आप ट्रेडिशनल मैकेनिकल कीबोर्ड से या फिर आप ट्रेडिशनल मेम्ब्रेन कीबोर्ड से इसको कंपेयर करो तो कीबोर्ड अच्छी खासी परफॉर्मेंस उनकी ओवर देता है, उसमें कोई चिंता वाली बात नहीं है. नाउ द कीबोर्ड एज आई वाज टॉकिंग अबाउट द पर्पस ऑफ यूज, तो वो ये है कि अगर आप गेमर हो दिस कीबोर्ड इज फैंटास्टिक फॉर यू. बट इफ यू आर अ टाइपिस्ट देन दिस कीबोर्ड आई वुड से कि आप 60% कीबोर्ड इज नॉट फॉर यू गाइज, बिकॉज कीबोर्ड शॉर्टकट्स अगर आप बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो तो उस मामले में ये कीबोर्ड आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत देने वाला है. सो दैट इज़ वन थिंग. दिस इज़ नॉट अ ऑल इन वन प्रोडक्ट, दिस इज जस्ट अ गेमिंग ओरिएंटेड प्रोडक्ट इन माई ओपिनियन. 60% कीबोर्ड्स इज जस्ट अ गेमिंग ओरिएंटेड कीबोर्ड. या फिर अगर आप बहुत ही कॉम्पैक्ट यूज़ करते हो एंड इफ यू आर गुड, आपको आदत डाल लोगे, आप अडॉप्ट कर सकते हो उसके कीबोर्ड शॉर्टकट्स के साथ, देन नो प्रॉब्लम, यू कैन गो विद दिस कीबोर्ड. आई हैव नो RGBs जो इसके अंदर प्रोवाइड करती है वो यार बहुत ज़्यादा ही अच्छी है. कहीं भी बटन से कहीं सी भी एरिया से ऐसा नहीं लगता है कि RGB लीक कर रही है या आंखों को अलग तरीके से लग रही है. इतनी ब्राइटनेस वो देता है कि अगर आप एक डार्क रूम सेटअप करते हो तो उसमें RGBs विल प्ले देयर रोल. बट हाँ, ये नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा अल्ट्रा ब्राइट जैसे कि वाइट कीबोर्ड्स में कुछ आपको देखने को मिलता है वैसी RGBs इसमें देखने को मिलती है. सो या RGBs ऑल्सो गिव अ वेरी प्लस फीलिंग टू दिस कीबोर्ड. अकॉर्डिंग टू इस कीबोर्ड में आपको कुछ एक एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि इसके अंदर आप विंडोज़ की को लॉक कर सकते हो. तो वाइल इफ यू आर गेमिंग या फिर आप कोई कंटेंट बना रहे हो या फिर कुछ भी रिकॉर्ड कर रहे हो एंड बाय मिस्टेक यू प्रेस विंडोज़ की, तो आपकी रिकॉर्डिंग या फिर आपकी गेम जो है वहाँ पे ख़राब नहीं होगा, वहाँ पे मिनिमाइज नहीं होगा. तो इस तरीके की चीज़ें नहीं होती है. बट दैट ऑल्सो हैज़ अ डाउन साइड टू इट. विंडोज़ की जो होती है इसकी वो FN प्लस विंडोज़ दबाने से लॉक हो जाती है. बट अगर आप प्रिंट स्क्रीन का शॉर्टकट जिसमें विंडोज़ की इज़ इम्पॉर्टेंट बाय डिफ़ॉल्ट बाय द विंडोज़ 10 डिपार्टमेंट, तो वहाँ पे थोड़ा सा ना दिक्कत होती है क्योंकि FN प्लस विंडोज़ लॉक्स द विंडो बार और FN प्लस विंडोज़ प्लस प्रिंट स्क्रीन अगर आप दबाओगे तो वो वाला फंक्शन काम नहीं करेगा. तो आपको जो बाय डिफ़ॉल्ट शॉर्टकट्स है जिसमें विंडोज़ की यूज़ हो रही है उसको डिसेबल करना पड़ेगा. अदर देन दिस द थिंग दैट आई मेंशन्ड राइट नाउ, उसके अलावा मेरे को इस कीबोर्ड में ऐसी कोई दिक्कत महसूस हुई नहीं. और अगर मैं कुछ और ढूंढ के बता भी देता हूँ इस वीडियो में फॉर द नेम सेक ऑफ इंक्रीजिंग द पॉइंट्स, देन आई विल बी निट पिकिंग. तो वो एक चीज़ है कि अगर आपको यूज़ कर रहे हो कोई चीज़ ऐड ऑन करनी है तो आप कमेंट सेक्शन में नीचे बता सकते हो एंड यू गाइस कैन यू नो टॉक अबाउट दैट इन द कमेंट सेक्शन एंड वी कैन इंटरैक्ट विद इट. एंड जिससे कि हमारा जो कम्युनिटी है जो इस कीबोर्ड के बारे में जानना चाह रही है उनको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिल जाए एंड दे जस्ट नॉट मेक देयर माइंड जस्ट बाय वाचिंग दिस वीडियो. बट कम्युनिटी में भी जिनके पास ये कीबोर्ड है वो इसको देख के उनका भी यूज़र ओपिनियन ले सकते हैं. आई एम जस्ट वन गाय, the community is made up of millions and millions of guys. So yeah, that in that sense
आई वुड लाइक टू रैप दिस वीडियो फॉर नाउ। टिल वी मीट अगेन, टाटा बाय बाय एंड सायोनारा। मिलते हैं अगली वीडियो में